दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे पास आज आई है हीरो होंडा स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल। तो यहाँ पर आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं। तो ये बाइक जो है खेतों में चलती है और आपको पता है कि जब हम गांव के एरिया में रहते हैं तो हमारे पास जो खेतों में चलने वाली पता नहीं कितनी बाइक्स आती हैं और बहुत सारे जो ऐसे कस्टमर भी होते हैं जो हमारा यूट्यूब चैनल देख के हमारे पास आ जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी इंजन की साउंड आपको सुनाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए इसके अंदर यहाँ पर ये इंजन ऑयल है। तो इसका हालांकि इंजन ऑयल जो है वो काफ़ी गंदा हो चुका है क्योंकि कस्टमर ने इसकी काफ़ी समय से जो है सर्विस नहीं कराई है। और यहाँ पर मैंने इसके टैपेट कवर को ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं आपको उसकी साउंड सुना देता हूँ। तो यहाँ पर मुझे बताना कि आपको यहाँ पर ये कितनी ज़्यादा साउंड लग रही है, तो इसके अंदर कितना काम होगा। तो पहले आप इसकी साउंड को सुनो। एक्सीलेटर दिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको इसमें एक जानकारी दे देता हूं। देखिए मैकेनिक टीवी पर एक कोर्स चला हुआ है BS6 ट्रेनिंग से लेकर, जो मैंने वहां पर ये अपने आप उस सब्सक्रिप्शन को किया है। तो मैंने वहां पर जो वीडियोस देखे हैं वो मुझे बहुत सही लगे, क्योंकि वहां पर जितने भी मैंने वीडियोस देखे हैं उनको जो है एनिमेशन के थ्रू बताया गया है। जैसे हम आपको प्रैक्टिकल बताते हैं तो वहां पर वो एनिमेशन के द्वारा आपको उन वीडियोस में जानकारी दी है किस तरीके से कोई सेंसर वर्क करता है, कैसे उनको हम टेस्ट करते हैं, किस सेंसर का क्या काम होता है। बिल्कुल इतनी जेन्युइन तरीके से जानकारी आपको उसमें मिलेगी जिसमें आप जो है BS6 के बारे में अच्छे से वहां पर सीख पाएंगे। तो जिन भाइयों ने दोस्तों मैकेनिक टीवी को अभी तक जो है अपने मोबाइल में इंस्टॉल नहीं किया है और जिन भाइयों ने अभी तक जो है मेरे प्रोमो कोड के द्वारा सब्सक्रिप्शन नहीं किया है तो प्लीज कर लेना। मेरा प्रोमो कोड है YBM100, जैसा कि आप डिस्प्ले में देख सकते हैं। और इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो जिसमें दोस्तों आपको BS6 से लेकर ट्रेनिंग मिलेगी, जिसमें आप एडवांस मैकेनिक के तौर पर जाने जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक ट्रेनिंग चला हुआ है, तो आप इसको जल्द से जल्द अपने मोबाइल में देखें, जिससे वहां पर आपको नई से नई अपडेट मिलेगी BS6 के बारे में। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी BS6 ट्रेनिंग के बारे में। तो दोस्तों आप इस ट्रेनिंग में भाग लेना ना भूलें। तो यहाँ पर गाइस मैंने आपको इसके इंजन की साउंड आपको सुना दी है और मैंने इसके अंदर जितना भी काम किया है वो एक मीडियम कंपनी का काम किया है। जी हाँ, मैंने इसके अंदर मीडियम कंपनी का काम किया है, मतलब कि इसके अंदर फुल जेन्युइन काम नहीं किया। मैं आपको पहले ही बता दूं, क्योंकि ये जो कस्टमर है ये उस तरीके से पैसे नहीं खर्च रहा था जिस तरीके से जैसे कि हम वो जेन्युइन पार्ट्स डालते हैं। तो वो क्या क्या पार्ट्स हैं जिनके बदौलत इसके इंजन की साउंड बिल्कुल ओके हो चुकी है, ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी होता है। क्योंकि जो एक मैकेनिक होता है, अगर देखिए वो अपने तरफ से बहुत ही अच्छा काम करता है तो वहाँ पर अगर आप उसको लोकल पार्ट्स भी दे देंगे तब भी वो इंजन की जो है एक अच्छी खासी लाइफ बना देगा। और अगर आप एक जैसे कि मतलब कि मैकेनिक अच्छा ना हो, उसको अपने काम का एक्सपीरियंस ना हो, और अगर आप उसको जो है बिल्कुल जेन्युइन पार्ट्स भी देंगे और जब वो इंजन को करता है तो वहाँ पर वो उसकी जो है पूरी अच्छी तरीके से साउंड नहीं बना पाता है। तो ये बहुत फ़र्क होता है दोस्तों, एक एक्सपीरियंस वाले बंदे में और दूसरा अनएक्सपीरियंस वाले बंदे में। तो यहाँ पर मैं आपको पहले बता दूं, मैंने इसके फुल इंजन का काम नहीं करना है, मैंने सिर्फ इसके अंदर हेड का और टाइमिंग चैन का काम करना है। जी हाँ, हेड का और टाइमिंग चैन का ही काम करना है। तो यहाँ पर मैं आपको चलिए जल्दी से पहले इसको ओपन करके दिखाता हूँ। तो हम आपको इसमें स्टेप बाय स्टेप ये दिखाएंगे क्या क्या हमने इसके अंदर करना है और जिससे हमारे इंजन की फुल अच्छी साउंड बन जाए। तो चलिए दोस्तों जल्दी से पहले मैं इसके हेड को ओपन कर लेता हूँ और इसकी मैंने सर्विस वगैरह भी करनी है और टाइमिंग चैन डालनी है। तो मैं आपको इसमें ये ओपन करके दिखाता हूँ कि इसके हेड की और टाइमिंग चैन की क्या कंडीशन है। तो यहाँ पर चलिए जल्दी से पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों ऐसा इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि ऐसे वीडियो से आपको जो है बहुत ज़्यादा मोटिव मिलेगा जिससे आप जो है किसी भी इंजन की लाइफ अच्छी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको कुछ यहाँ से ओपन कर लिया है और यहाँ पर आप इसकी टाइमिंग चैन को देख सकते हैं, वो यहाँ से बिल्कुल लूज पड़ चुकी है और जो इसकी ये पंप गरारी है ये बिल्कुल यहाँ से कट चुकी है। तो हालांकि टाइमिंग चैन तो बहुत ज़्यादा ढीली पड़ी हुई है। और अब मैं पहले इसके हेड को ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद इसकी हेड की कंडीशन भी आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये इसकी कैम शाफ्ट है। भाई कैम शाफ्ट की आप हालत देख लो, क्योंकि इसका पंप जो है वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। अब पंप काम कैसे करेगा वो तो मैंने आपको दिखा ही दिया। जो इसकी पंप की ये
गरारी होती है ये तो बिल्कुल साफ हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए इसके केम रोकर इतने तरीके से कट चुके हैं ना, आप सोच भी नहीं सकते। ऐसी हालत में आपके पास बहुत कम बाइक्स आती होंगी। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने आपको इसकी केम दिखा दी, तो अब मैं इसके हेड को ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। जो भी दोस्तों मैं आपको इसमें दिखाऊंगा ना वो आपको बिल्कुल रियल दिखाऊंगा, और जो भी इसके अंदर काम होगा वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके ही दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप इसके रोलर वगैरह देख सकते हैं, ये इसकी टाइमिंग चेन है। तो दोस्तों ये सब जो नुकसान होते हैं ये पता किस लिए होते हैं, शायद आपको अंदाजा भी नहीं होगा। ये नुकसान तब होता है जो हमारी मार्केट में मैकेनिक बैठे होते हैं, वो क्या काम करते हैं, जो इसका स्प्रिंग होता है पुश रोड का, वहां पर थोड़ी अगर टाइमिंग चेन की साउंड आने लगती है तो वहां पर वो क्या करेंगे, उसको ये तो नहीं है कि नई चेंज कर देंगे, उसके अंदर जो है काफी मोटा स्प्रिंग डाल देते हैं पुश रोड के नीचे, जिससे होता क्या है वो स्प्रिंग इतना दबाव देता है कि जोर जबरदस्ती से, जैसे कि हम किसी से काम लेते हो किसी पुर्जे से, तो वहां पर वो जो है जैसे कि हमारे रोलर होते हैं और ऊपर वाली जो टेंशन पत्ती होती है वो लगातार दबाव देके रखेगी। तो इससे टाइमिंग चैन में जो है अप डाउन की प्ले तो नहीं रहेगी, लेकिन वहां पर होगा क्या, जो हमारे पंप की गरारी होती है, रोलर होते हैं, वो वहां से कट जाते हैं। तो जिसके चलते अगर हमारा रोलर कट जाता है तो वहां पर हमें चलिए कोई ज्यादा नुकसान नहीं होता, कोई बात नहीं, लेकिन अगर पंप की गरारी कट जाती है तो ऐसे नहीं, तो आपको पता है। तो यहाँ पर देखिए, तो मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर एक मैकेनिक की बेवकूफ़ी दिखा दूं। तो यहाँ पर देखिए जो पंप गरारी है इसको जो है किसी मैकेनिक ने यहाँ पर उल्टा डाला हुआ है। अब आप सोचेंगे ऐसा क्या, तो यहाँ पर जो मोटे वाला बुश होता है वो इसने बाहर की तरफ किया हुआ है, और जो नंबर होते हैं वो बाहर की तरफ हुए होते हैं, सामने की तरफ, जैसे कि हमारी बाहर की साइड होती है। तो यहाँ पर देखिए जो ये बुश है ये इसका बाहर की तरफ है, कहने का मतलब जो ये पंप गरारी होती है इसको उस मैकेनिक ने जो है उल्टा डाला हुआ है। तो अब यहाँ पर देख लो भाई उस मैकेनिक की कलाकारी। तो ऐसे में जो ये अनजान मैकेनिक होते हैं वो क्या करते हैं, बस दूसरे की जो बाइक्स होती है उसका तो बैंड ही बजाने में लगे रहते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए जो मैंने आपको केम वगैरह दिखा दिए, रोकर वगैरह दिखा दिए, इसके कितने कट चुके हैं। तो अब यहाँ पर मैं इसके हेड को जल्दी से ओपन कर लेता हूँ, और इसके बाद आपको मैं आगे का इसमें जो पुर्जे कटे हुए हैं उनको भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पर इसकी सर्विस वगैरह हम सब कुछ कर रहे हैं। देखिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल लाइव तो नहीं दिखा सकता जब हम वीडियो बनाते हैं, क्योंकि उस वक्त हमारी सड़क पर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहती है, और ट्रैफिक होने के चलते यहाँ पर इतनी ज़्यादा शोर होती है जिससे हम यहाँ पर आपस में बातचीत भी नहीं कर सकते, तो वीडियो बनाना तो दूर की बात है। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने इसको ओपन कर लिया है, और ये इसके हेड की कंडीशन है। तो यहाँ पर देखो भाई हेड कितना गंदा यहाँ से हो चुका है, और यहाँ पर जो इसके पार्ट्स हैं, जो इसके केम रोकर वगैरह हैं, इनको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर क्या भी हालत हो रही है। क्या आपके पास भी कभी ऐसी बाइक्स आती है, या अगर आपके पास ऐसी बाइक हो जिसके अंदर आपने अभी तक जो है पूरी तरीके से संतुष्टि ना हो पाई हो, तो अगर आप मेरे लोकल एरिया में रहते हो तो आप मेरी दुकान पर आ सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों जो इसके रोकर आर्म्स है मैं इनकी कंडीशन आपको दिखा देता हूं। तो यहाँ पर देखिए जब मैंने इसको बाहर निकाला तो भाई आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखो भाई मैं बिल्कुल आपके सामने ही दिखा रहा हूं, और देखिए यहाँ पर जो है ये रोकरों की क्या कंडीशन हो रही है। तो यहाँ पर देखिए भाई आपको ऐसे रोकर देखने को मिलेंगे। देखिए अब ये कितने कट चुके हैं, किसके कारण, एक मैकेनिक की बेवकूफ़ी के कारण, आप देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर उसने मोटा स्प्रिंग इतना ज़्यादा डाल दिया कि जिससे वहाँ पर टाइमिंग चैन तो टाइट हो गई, लेकिन टाइट होने के चलते वहाँ पर जो पंप गरारी होती है वो अक्सर धीरे धीरे कटने लगती है, और कटने के चलते जब पंप गरारी ही इसकी जो है साफ हो जाएगी, उसके ऊपर दांते नहीं रहेंगे, तो ऐसे में तो आपको पता है कि आगे पंप काम नहीं करेगा, और ऐसे में जो इसके सबसे पहले हेड पर ही असर पड़ेगा, और उसके बाद जो इसका पिस्टन होगा, पिस्टन जो है धीरे धीरे इसका सीज मार जाएगा। तो यहाँ पर आप देखो, तो मैंने इसके जब हेड को चेक किया तो इसका जो है ये हेड ठीक था, इसके अंदर वाल वगैरह ओके था, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, इसमें प्ले भी नहीं है। तो यहाँ पर इसका कहना है कि मैंने इसका कुछ टाइम पहले काम भी कराया था, तो अभी ज़्यादा टाइम तो नहीं हुआ, तकरीबन 7-8 महीने हो चुके हैं। तो 7-8 महीने में तो भाई देख लो आप इसकी कंडीशन। तो यहाँ पर इसके बाद जो यहाँ पर ये इतनी गंदगी जमा हुई है, तो मैं इसको इस ग्राइंडर के द्वारा, जो हमारे पास ये ब्रश लगा होता है इसके ऊपर, इसके द्वारा इसको अच्छे से साफ कर लेता हूँ। दोस्तों अगर आपके पास ग्राइंडर है और आपके पास ये ब्रश नहीं है तो मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। ये जो ब्रश है ये आपको अमेजोन से मिल जाएगा, मैं आपको साइड में स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये इसकी इमेजेस है, और यहाँ पर ये आपको 3 इंच और 5 इंच के साइज में मिल जाएगा, इसको कप ब्रश बोलते हैं।
तो जो आपके पास ये छोटा ग्राइंडर होता है, इसमें ये 3 इंच का छोटा आपको ये ब्रश मिल जाएगा, जिसको हम कप ब्रश बोलते हैं। तो इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप इसको अमेजोन से परचेज कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी तरीके से जो है ये किसी भी चैम्बर को, और जैसे कि हेड वगैरह होता है, इसको यहाँ से अच्छे से क्लीन कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए, जब भी मैं किसी इंजन को करता हूँ, और यहाँ पर देखिए जैसे कि हमारे पास ये ऐसे इंजन आते हैं जो हमारे गाँव के एरिया में बाइकें चलती हैं, तो आपको पता है कि खेतों में चलने वाली बाइक्स कैसी हो जाती है, तो उनके ऊपर इतना सारा डस्ट जम जाता है, जिसके चलते वहाँ पर वो पूरी तरह से साफ़ नहीं हो पाता। तो ऐसे में जो ब्रश होता है ये उसको एकदम से साफ़ कर देता है। तो अब यहाँ पर देखिए, जो मैंने आपको इसमें एक बात बताई कि मैं इसके अंदर मीडियम कंपनी का सामान डालूंगा, तो वो पार्ट्स क्या क्या होंगे मैं आपको इस वीडियो में आगे दिखाऊंगा, जिससे इसके इंजन की बिल्कुल जेन्युइन साउंड बन जाएगी, आप सोच भी नहीं सकते। तो चलिए बाकी मैं इसके आपको पार्ट्स दिखाता हूँ। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैंने यहाँ पर देखिए इसकी साफ़ सफाई कर ली है, क्योंकि मैं कोई भी काम करता हूँ वो मैं यहाँ पर साफ़ सफाई से ही करता हूँ और मेहनत से ही करता हूँ। तो यहाँ पर जो इसका ये टेंशनर पत्ती है, इसको मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ग्राइंडर के द्वारा घिसा दिया है। तो यहाँ पर ये हल्की सी कट चुकी थी, तो इसके हेड को हमने यहाँ पर साफ़ कर लिया है। और जो इसका वाल था जो हमने चेक किया था वो बिल्कुल ओके है, बड़े वाला इनटेक वाला, तो उसमें कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपके सामने जो पार्ट्स इसमें दिखा रहा हूँ वो है टॉप कंपनी के, जो इसके केम रोकर और ये केम साफ्ट, और जो इसकी पंप करारी है ये मैं इसमें जेन्युइन डालूंगा, और जो यहाँ पर ये रोलर बोल्ट है ये मैंने इसमें जेन्युइन डालने हैं। और जो इसके अंदर मैं दूसरे सामान डालूंगा रोलर वगैरह, वो मैं इसमें डालूंगा सीनियर के, क्योंकि सीनियर का आपको पता है कि कितना बेस्ट रिजल्ट होता है। सीनियर भी जो है एक टक्कर की कंपनी होती है। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी मैं इसके अंदर सामान डालूंगा ना, वो आपके बिल्कुल सामने ही डालूंगा। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बता दिया, ये जो कस्टमर है ये थोड़ा मीडियम कंपनी का सामान इसमें डालवाना चाहता है, क्योंकि आपको पता है अगर मान लो मैं केम रोककर बिल्कुल इसमें जेन्युइन डालूंगा, तो भाई वो तो तकरीबन आपको पता है कि 1200-1300 रुपये के तो केम रोकर ही हो जाएंगे। तो ऐसे में इसका जो है खर्चा बहुत ज़्यादा बच जाएगा। और टाइमिंग चैन की किट अगर मैं डालूंगा तो 500 रुपये की तो वही है। तो ऐसे में तो भाई बहुत ये कस्टमर को महंगी पड़ जाएगी। तो यहाँ पर ये इसकी केम है और रोकर है, आप इनकी फिनिशिंग देख सकते हैं भाई, क्या भी इनके अंदर अच्छी फिनिशिंग है। तो ऐसे में दोस्तों आपको पता है कि जो ये केम रोकर होते हैं इनका कितना बेस्ट रिजल्ट होता है। तो ये इसके अंदर मैं दूसरे बैरिंग डाल दूँगा जो मेरे पास काफ़ी पड़े हुए हैं। तो यहाँ पर जो इसके दूसरे वाले थे उनमें तो हालांकि पहले हो चुकी थी, तो इनको हम डाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैं बात करूँ केम रोकर की, तो बहुत सारे मैकेनिक यहाँ पर जो है टॉप कंपनी के केम रोकर इसमें डालते होंगे, तो यहाँ पर उनको उसका बेस्ट रिजल्ट भी मिलता होगा। क्योंकि हमें पता है कि जो एक जेन्युइन के बाद दूसरा पार्ट जो आता है, दूसरे नंबर पर जो पार्ट्स आते हैं वो है टॉप कंपनी के। टॉप कंपनी पर हम जो है आंख बंद करके विश्वास कर सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है कि टॉप का कितना बेस्ट रिजल्ट मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे कि हमारे पास कोई कस्टमर आते हैं तो हमें उनके हिसाब से ही, बजट के हिसाब से ही काम करना होता है। अब यहाँ पर ये तो है नहीं मैं इसके अंदर एजेंसी वाला बिल्कुल जेन्युइन सामान डालूंगा, तो ऐसे में तो इसका खर्चा बहुत ज़्यादा बन जाएगा। और यहाँ पर तो कस्टमर अपने बजट के हिसाब से ही यहाँ पर हमको बता देगा कि आप इसके अंदर मेरे पास इतना बजट है, तो मैं उसके हिसाब से उसका काम कर दूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों अगर एक इंजन करते हैं तो वहाँ पर बात कुछ और होती है। और जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि ये खेतों में चलने वाली बाइक्स है, तो ऐसे में तो भाई हम उनके काम को उसी तरीके से कर देते हैं, तो वहाँ पर हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। भाई अगर ये मेरे पास नहीं कराएगा तो ये किसी और के पास कराएगा। अब भाई मैंने तो मेहनत करनी है, चाहे मेरे पास से कोई लोकल सामान डलवाए चाहे जेन्युइन, मैंने तो भाई काम करना है, मैं तो एक मैकेनिक के तौर पर काम करूँगा। तो यहाँ पर तो अब मैं इसके अंदर ये केम रोकर वगैरह डाल लेता हूँ, और इनकी यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेटिंग कर लेना। और इसके बाद जो मैं इसमें टाइमिंग चेन रोलर वगैरह डाल लेता हूँ, वो भी मैं आपको इसमें दिखाऊंगा। तो यहाँ पर पार्ट्स को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है जो मैंने आपको दिखाए थे, और ये केम वगैरह है इसको मैंने इसमें फिट कर देना है। जो भी सामान मैं इसमें डाल रहा हूँ वो टॉप कंपनी के हैं, केम और रोकर आराम। तो यहाँ पर हमने इनको डाल दिया है, आप इसकी सेटिंग कर लेना, बाद में इसमें थोड़ा ऑयल इसमें डाल लेना। तो हमने इसके हेड को तो फिट कर लिया है, तो मैं इसको साइड में रख देता हूँ। और इसके बाद जो हमने इसमें टाइमिंग चैन डालनी है, पंप गरारी डालनी है, वो भी मैं आपको इसमें दिखाता हूँ। तो इसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो इसकी पंप गरारी होती है इसको हमने किस तरीके से इसमें डालना है। देखिए दोस्तों, मैंने हालांकि इसके ऊपर 2 वीडियो ऑलरेडी बनाए हुए हैं किस तरीके से हम इसकी पंप गरारी को बिना क्लच को ओपन किए इसमें डाल सकते हैं। अब ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, अगर मान लो आपके पास कोई ऐसी बाइक आ जाती है हीरो की कोई भी 100 सीसी वाली, अगर मान लो उसकी किक वेल्डिंग होती है, जैसे कि हमारी हीरो होंडा CD 100 बाइक होती है, पैशन होती है, डिलक्स होती है, स्प्लेंडर, कोई भी, अगर मान लो उसकी किक वेल्डिंग आपको दिखाई दे, तो वहाँ पर अब ये तो है नहीं उसकी किक वेल्डिंग हम कटवाएंगे,
तो वहाँ पर आपने इसको उस किस तरीके से डालना है बिना क्लच को ओपन किए, तो वो मैंने इसलिए इस वीडियो में आपको बताया है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से हम इसके अंदर ये शॉर्टकट तरीके से इसके अंदर ये पंप गरारी डाल सकते हैं। तो वो मेरा वीडियो बनाने का मोटिव इसलिए था जिससे आपको ये इसमें जानकारी मिल जाए, अगर उसकी की वेल्डिंग होती है तो आप उसको इस तरीके से डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ये पंप गरारी भी उसी तरीके से इसमें डाल रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें ये डाल दी है। अब इसके बाद मैं इसमें टाइमिंग चैन डालूंगा। टाइमिंग चैन मैं दोस्तों वही डालता हूँ जो मैंने आपको इसमें दिखाई है, मोटे वाली, मोटे लिंक की। और जो इसके अंदर ये हम रोलर वगैरह डालेंगे, दोनों रोलर मैं इसके अंदर सीनियर कंपनी के डालूंगा। तो यहाँ पर मैंने इनको देखिए आपके सामने फिट कर दिया, ठीक है। यहाँ पर जो मैंने इसमें रोलर डाले हैं वो है सीनियर कंपनी के और मोटे वाली ये चैन। इसमें 2-3 वैरायटी आती है, DID भी आती है और जैसे कि एक होंडा की भी आती है और रोलन और डायमंड की तो आती ही है, वो तो आपको पता ही है। तो यहाँ पर हम इसके अंदर ये मोटे लिंक की टाइमिंग चैन डालते हैं जिसका रिजल्ट हमें बेस्ट मिलता है। तो यहाँ पर इतनी फिटिंग हमारी हो चुकी है। कार्बोरेटर फिल्टर को हमने साफ़ कर लिया है, हेड को भी हमने कंप्लीट कर दिया है। और अब जल्दी से चलिए मैं इसके हेड को फिट कर लेता हूँ। और जो मैंने आपको इसमें दिखाया कि इसके अंदर हमने टॉप कंपनी के केम रोकर आर्म इसमें डाले हैं और ये सीनियर कंपनी के रोलर डाले हैं। तो यहाँ पर इनका रिजल्ट हमें कैसा मिलेगा, तो यहाँ पर चलिए जल्दी से पहले मैं इसको फिट कर लेता हूँ और इसके बाद मैं आपको इसको स्टार्ट करके दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, जिन भाइयों ने अभी तक दोस्तों इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना, क्योंकि हम जो भी वीडियो लेकर आते रहते हैं वो आपके लिए बिल्कुल प्रैक्टिकल ही लेकर आते हैं। तो अब मैं इस बाइक को आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। देखिए बाइक का सामान हमारा यहीं पड़ा हुआ है और सर्वो का मैंने इसमें ऑयल डाला है 20W40, क्योंकि ये पुरानी ओल्ड मॉडल बाइक है। इसके अंदर हम ये 20W40 ही डालेंगे जिससे इसका इंजन स्टार्ट का जो साउंड होगा वो बिल्कुल रिफाइन हो जाए। एक्सीलेटर दिए, स्टार्ट करिए। तो दोस्तों देखिए, जो मेरा ये कस्टमर है जो इस बाइक को लेकर आया था, क्योंकि ये इसको खेतों में चलाता है, और जब मैंने इसको स्टार्ट किया तो ये कस्टमर जो है मेरा, जो ये मेरे पास बंदा है, ये बहुत ही खुश हो चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको, ये यहाँ पर जो है इसको देख रहा है इंजन से क्या अभी कुछ साउंड आ रही है या नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों ये कस्टमर जो है मुझसे बहुत खुश हुआ, क्योंकि मुझे पता है कि अगर हम कोई भी काम मेहनत ईमानदारी से करते हैं तो उसका हमें फल निश्चित ही मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक छोटा सा वीडियो था जिसके अंदर मैंने आज आपको इसमें ये जानकारी दी। तो देखा दोस्तों आपने, जो हमारे पास ये बाइक आई है जो है हीरो होंडा स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल, और मैंने इसके अंदर आपको ये काम करके दिखाया। इसके अंदर मैंने जेन्युइन काम नहीं किया है, क्योंकि मुझे जो है बहुत सारे मैकेनिक भाइयों के कमेंट आते रहते हैं कि जैसे कि सर हमारे पास कोई भी बाइक आ जाती है और ऐसे में अगर मान लो कस्टमर का इतना बजट ना हो कि वो इसके अंदर जेन्युइन काम डलवा ले। तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया कि जो इसके केम और रोकर आर्म होते हैं वो बहुत महंगे होते हैं, तो ऐसे में 1200-1300 रुपए के तो वही है, और अगर टाइमिंग चेन किट हम डालें तो भाई 500 रुपए की वो है। तो ऐसे में तो कस्टमर का बजट बहुत ज़्यादा बन जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों जो मैंने इसके अंदर ये काम करके दिखाया, ये आप लोगों के कमेंट के ऊपर ही करके दिखाया, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए ही था। क्योंकि मैंने इसमें जो है टॉप कंपनी के केम रोकर आर्म इसमें डाल दिए हैं, सीनियर कंपनी के रोलर डाले हैं, DID कंपनी की टाइमिंग चैन डाली है। पंप करे तो मैंने इसमें चलिए जेन्युइन ही डालनी थी, क्योंकि वहां पर तो उस पर काफी दबाव पड़ता है। तो वहां पर ये जितना भी काम हुआ है वो मैंने आपको मीडियम कंपनी के करके दिखाया है, और इसकी साउंड आपको पहले भी सुनाई
इसके अंदर से इतनी झंझनाहट की साउंड आ रही थी और बाद में इसका स्टार्ट होएगा भी पता नहीं लग रहा था। तो ये काम बिल्कुल मैंने आपके सामने लाइव करके दिखाया है, जिससे आपका मनोबल बढ़े। तो ऐसे में दोस्तों आपको तो मनोबल बढ़ेगा ही, अगर आप हमें इसी तरीके से सपोर्ट करेंगे तो हमारा भी मनोबल बढ़ेगा। हम आपके लिए एक से एक प्रैक्टिकल वीडियो लेकर आते हैं, क्योंकि हम आपके लिए जो वीडियो लेकर आते हैं उनमें हम जो है आपको प्रैक्टिकल ही जानकारी देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको घबराना नहीं है। अगर आप कोई भी बाइक का काम करते हैं तो वहां पर ये टॉप कंपनी के जो केम रोकर होते हैं, किसी भी बाइक के, हमारे जैसे कि हीरो की बाइक होती है, बजाज की बाइक्स होती हैं 100 सीसी वाली, उनमें आप ये जो है टॉप कंपनी का रोकर डाल सकते हैं। और सीनियर कंपनी की, जैसे कि मैंने आपको ये हीरो की बाइक्स होती हैं 100 सीसी वाली, उनमें सीनियर कंपनी का रोलर डाल सकते हैं, उनसे आवाज़ इसकी अच्छी बनेगी। टाइमिंग चैन जो मैंने आपको दिखाई इसके, तो इसमें DID कंपनी की भी डाल सकते हैं जो मोटे लिंक की आती है, होंडा पैकिंग में आती है वो भी मोटे लिंक की आती है। रोलन और डायमंड ये दो जेनवन है, इनके अंदर भी आपको जो है मोटे लिंक की टाइमिंग चैन देखने को मिलेगी। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आपको आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक छोटी सी जानकारी सिर्फ आप लोगों के लिए थी। मैंने आपको इसमें जो है ये मीडियम कंपनी का सामान डाल के दिखाया और उसकी आवाज़ अच्छी बने, क्योंकि जो कस्टमर होता है उसका इतना बजट नहीं होता है कि उसके अंदर जेन्युइन काम करवाए, तो ऐसे में इसका खर्चा बहुत ज़्यादा बन जाता। तो मैंने इसलिए आपको ये वीडियो में जानकारी देना चाहिए। तो अगर मान लो आप मुझे ये कहेंगे कि आपने इसके अंदर ही मीडियम कंपनी का सामान क्यों डाला, अब भाई ये तो है नहीं, मैंने मेहनत मजदूरी करना छोड़ दूंगा मैं भी लोकल पार्ट्स के चक्कर में। अब जो कस्टमर मेरे पास आएगा, मान लो सपोज करो आप मेरे पास आ गए और मैं आपको मान लो कहूंगा भी आप इसके अंदर टाइमिंग चैन की किट जेन्युइन डलवा लो, वो आपको इतने पैसे में पड़ जाएगी, 400 रुपये के आसपास जो किट है, और बाकी मेरी लेबर है। तो अगर आपका इतना बजट ना हो और आपका जो है 300 रुपये तक का बजट हो, तो मैं आपके जो बजट के हिसाब से ही तो काम करूंगा। तो क्या मैं उसको जवाब दे दूंगा भाई क्या भी मैं भाई लोकल पार्ट से नहीं डालूंगा? तो ऐसे में तो भूखा मरने वाली बात हो गई ना। तो इसलिए दोस्तों मैंने आपको ये इसमें जानकारी दी। दोस्तों ये सारी जो फिटिंग होती है ना, एक मैकेनिक के ऊपर भी डिपेंड करती है कि मैकेनिक किस तरीके से फिटिंग करता है। मेन डिपेंड करता है फिटिंग के ऊपर। एक मैकेनिक अच्छा होना चाहिए, मैकेनिक अच्छा होगा तो ऐसे में कोई भी बजा हुआ बिल्कुल इंजन भी होगा ना, जिससे एक से झंझनाहट की आवाज़ आती है, तो उसको भी आप बिल्कुल साइलेंट कर सकते हैं, रिफाइन कर सकते हैं, जिससे आप वहाँ पर कान लगा कर भी बैठेंगे ना, तब भी वहाँ पर आपको उसके इंजन से कोई साउंड नहीं आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी स्पेशल आप लोगों के लिए, जो आज मैंने आपको इस वीडियो में देना चाहिए, क्योंकि ये वीडियो में सिर्फ आपको एक मोटिवेट करने वाली बात है और कुछ नहीं, जिससे आपका मनोबल बढ़े। तो ऐसे में दोस्तों अगर वीडियो में आपको अच्छी जानकारी लगी होगी तो प्लीज इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना, साथ ही दोस्तों ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, जिससे आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक छोटी सी जानकारी थी जो आपको जरूर पसंद आई होगी। तो इसके लिए दोस्तों मुझे इस वीडियो पर 1000 लाइक आपसे कम से कम मिलने चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।